तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का वेलकम है यूट्यूब चैनल पे। तो आज अपन लेके आ गए स्वराज टेस्ट ड्राइव। इसको आज अपन टेस्ट करेंगे, इसको टेस्ट करेंगे प्लेस मशीन पर। देखते हैं कितनी बार में ये पूरा टूट और मिक्सर मशीन में टेस्ट करेंगे, देखते हैं क्या चीज़ है। यहाँ पे आने वाली सभी चीज़ों को एक एक करके टेस्ट करेंगे कितनी बार में ये सब मिक्सर मशीन में से मिक्सर मशीन में डालते ही कर जाती है। तो सबसे पहले नंबर आता है स्वराज का, उसको लेके चलते हैं मिक्सर मशीन में। फर्स्ट बार में तो कुछ नहीं होगा, ये तो मुझे पता है। कुछ नहीं, ये टायर पास है। एक्स्ट्रा टायर आता है, वो वाला लगता है इसके अंदर, वो टूटता है। जो एक्स्ट्रा टायर आता है तीसरा डाल रहे हैं कैप की क्या मजबूत है। अभी कुछ सबको डाल देता है, सबको 5-5 वाली डालेंगे, जो भी कर दिया हो तो 3 बार हो चुका है ये, चौथी बार है इसका। लास्ट राउंड है, टूट गया तो सही में येलो तीनों टायर से लेकिन फिर भी चलो क्या लग रहा है। चलो इसकी जगह चेंज करते हैं, ये नहीं टूटता तो इसको रख ही लेते हैं, लेकिन ये टूट गया। अब HTM आएगा, ये नहीं कौन सी कंपनी का टिप है पता नहीं, सीधे नीचे वाला नंबर। ये स्टंटिंग लगा है, ये पानी दोस्तों, ये चलता नहीं पाएगा, टूट गया। इसकी जगह चेंज कर लेते हैं। ये कितनी बार में टूटा था, दूसरी बार में टूट गया ना, आज की स्वराज 4 बार में टूटा। अब जो लिए रखा यही डेढ़ का हो गया एक बार, इसमें जो लेट को लेकर चलते हैं, उसका एक प्रेशर मशीन है, उसी
के बाद में और फिर करेंगे जोड़ 60 400 से इससे करेंगे टेस्ट